हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे टीवी रिपेयर कैसे करें। मुझे कमेंट आया था कि उसमें बंदे का जो टीवी था वो पहले सही चल रहा था, फिर बंद हुआ। जब नेक्स्ट टाइम उसने ऑन किया तो उसमें स्क्रीन ना आके एक बीप साउंड आ रहा था, काफ़ी फास्ट आ रहा था। और वो हर बार ऑन ऑफ करे तो वही प्रॉब्लम आ रही थी। मतलब जो डिस्प्ले है वो शो नहीं हो रहा था टीवी का। तो एलजी का टीवी था, ये आप देख सकते हो, कुछ ऐसा। और मेरे पास तो अवेलेबल नहीं था, पर मेरे को जहाँ से मिला मैंने वहाँ से कुछ फोटोज सोर्सेस इकट्ठे किए हैं और कुछ दोस्तों से मांगे ताकि मैं इस वीडियो को कंप्लीट कर सकूं। तो आप देख सकते हो कि मेन है कि जो ये स्क्रीन नहीं आ रहा, मतलब कि जो पिक्चर ट्यूब के पास सप्लाई हमारे पास नहीं पहुंच रही। ये मैंने पहले भी बनाया है पर मैंने इस पे वीडियो नहीं बनाया। पर मैं इस बार इसको को देख शो कर रहा हूँ। आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, वीडियोस काफ़ी मिल जाएंगे कि सिमिलर, कि कैसे ठीक करें। पर उसमें आपको बहुत कॉम्प्लिकेटेड कर दिया उन लोगों ने। मैंने देखा वो काफ़ी चीज़ें चेक कर रहे हैं और लास्ट वो बता रहे हैं कि मेन प्रॉब्लम क्या है। मेन हमें प्रॉब्लम जानना है, हमें सर्किट को समझना नहीं है। जो टीवी सर्किट है वो काफ़ी बड़ा है, हमें उसको समझना नहीं है। हमें कुछ नया टीवी सर्किट नहीं बनाना, ठीक है। हमें सिर्फ अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, मेन पॉइंट ये है। तो हमें क्या करना है, हमें एनालाइज नहीं करना सर्किट को, हमें कुछ नहीं करना। हमें सिर्फ सिंपल सी जो प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व देखना है और उसको सॉल्व करना है और हमारा टीवी ठीक करना है। तो इस वीडियो में ऐसा कुछ नहीं है, मैं टेक्निकल कोई बात नहीं करने वाला जिससे कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो कि बंदे को समझना है कि कैसे सॉल्व करना है। कोई भी आराम से इसे रिप्लेस कर सकता है। अराउंड ये कॉस्ट पड़ता है आउटसाइड में 5 to 800। और मैं अगर देखूं तो जो ये सर्किट इसमें लगा है, देखो आप, बस एक ओल्ड टीवी था उसमें, एलजी का, उसमें देख सकते हो इसमें लगा पड़ा है TT2140। ये मार्केट में 30 रुपीज़ का मिल रहा है और इसकी कॉस्ट है, बाहर मैंने पता किया तो 500 to 700 कॉस्ट कर रहे हैं। आपको ये ठीक कर रहे हैं। तो हम इसे कैसे करें? तो मेन दिक्कत है, मैंने क्यों बताया इसका प्राइस क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मेन प्रॉब्लम यही है। दिखाता हूँ, टीवी खोल दिया हमने। ये टीवी खोलने के बाद जो आप सर्किट देख रहे हो, ये वाइट सेक्शन, इस वाइट सेक्शन में ये पावर सप्लाई सेक्शन आप समझ सकते हो इसे। इसमें ये कैपेसिटर कनेक्टेड है यहाँ पे, जिसकी आपको चेक करनी है कि लीकेज है कि नहीं। बस आपको मल्टीमीटर लगाना है, हायर वोल्टेज पे सेट करना है, ठीक है। कभी वोल्टेज चेक करना है तो हायर वोल्टेज पे सेट करते हैं, और कभी रेजिस्टर चेक करना है मल्टीमीटर से लोअर वोल्टेज पे सेट करते हैं। क्योंकि लो जब रेजिस्टर चेक कर रहे होते हैं तो हम सप्लाई प्रोवाइड करा रहे होते हैं, तो हम कम सप्लाई प्रोवाइड कराएं फिर धीरे चेक बढ़ाएं उसे, ताकि जो सर्किट है वो खराब ना हो या फिर रेजिस्टर वो फूके ना। लेकिन जब हम वोल्टेज चेक कर रहे होते हैं तो हमारे पास वोल्टेज हम मल्टीमीटर में इनपुट दे रहे होते हैं, तो हमें ज़्यादा सेलेक्ट करना पड़ता है। अगर हम कम सेलेक्ट करेंगे तो फिर वो मल्टीमीटर हमारा एक बार में खत्म हो जाएगा। तो अब इसलिए हम सबसे हायर पे सेट करके यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे। अगर ये अप्रोक्स 250 वोल्ट दिखा रहा है यहाँ पे कैपेसिटर के पास, तो हमारा कैपेसिटर ओके है, वो चार्ज स्टोर कर रहा है। और एक बार बता दूं, सर्किट, कोई भी सर्किट में अगर कैपेसिटर्स आपको दिख रहे हैं तो ऑफकोर्स उसमें कुछ चार्जर स्टोर होंगे। पर टीवी सर्किट में जो ये कैपेसिटर्स हैं, ये हैं 250 वोल्ट, 400 वोल्ट, ऐसे आपको मिल जाएंगे। तो इनमें इतना चार्ज स्टोर होगा, तो ये डिस्चार्ज भी 250 वोल्ट करेगा, 250 वोल्ट करेगा। तो मतलब ये डेंजरस है। अगर आपका हाथ टच होता है तो ये एक ही बार में पूरा डिस्चार्ज करेगा 250 वोल्ट। तो इससे इस वाइट वाले एरिया में थोड़ा सेफली वर्क करें। जब आपने कैपेसिटर चेक कर लिया कि हाँ चार्ज हो रहा है हमारा, अगर आप चाहो तो इसे डिस्चार्ज कर सकते हो। दो तरीके हैं, एक तो आप कोई, आपके पास कोई भी इक्विपमेंट है मेटल का, जिस तरीके से आप इसे शॉर्ट कर सको बिना उसे टच किए, तो आप दोनों को अगर पिन को शॉर्ट करते हो तो एक काफी तेज साउंड आएगा, पटैक का, काफी तेज साउंड आने वाला है। और वो साउंड आते ही एक ही बार में पूरा डिस्चार्ज हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है कि आपके पास 1 वॉट का कोई भी 1K या 500 से ज्यादा ओम का रजिस्टर है, अब उसे यहाँ पे लगा दो और बस 2-3 बार अगर टच करोगे आप उसे, तो वो पूरा डिस्चार्ज करेगा रजिस्टर के अंदर। रजिस्टर थोड़ा गर्म होगा पर पूरा डिस्चार्ज हो जाएगा, कोई साउंड वाउंड कुछ नहीं आने वाला। लेकिन आप डायरेक्ट इसे टच करते हो किसी मेटल से तो काफी तेज साउंड आने वाला है और वो एक ही बार में डिस्चार्ज हो जाएगा। अब करना है क्या हमें, कि अब यहाँ पे चार्ज स्टोर आ रहा है, चार्ज आ रहा है हमारे पास। तो हमें देखना है कि जो ऊपर एक यहाँ पे ट्रांजिस्टर कनेक्टेड है, ठीक है। ये डाटा शीट की लिंक मैं दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, ये आप पढ़ सकते हो ना। पूरा सर्किट एनालाइज करने के चक्कर में डायरेक्ट आप इस ट्रांजिस्टर को चेक करो और इसकी सॉर्टिंग अगर है तो डायरेक्ट इसे रिप्लेस कर दो। आपके सर्किट में कुछ डिफरेंट हो सकता है। ये एलजी के टीवी के लिए, एलजी का बोर्ड हम देख रहे हैं अभी हम, ये एलजी का बोर्ड है पूरा। तो देख सकते हो यहाँ पे ये 3 पिन है उसके, और आपको कुछ यही साइड से ऐसा दिखता है, ये देख सकते हो। अब ये रहा, ये आप हीट सिंक देख रहे हो इसमें,
हीट सिंक कनेक्टेड है, मतलब आप इसका मतलब ये समझ रहे हो कि आपके हीट सिंक इतना बड़ा इसमें कनेक्ट कर रखा है, मतलब ये काफी वर्क कर रहा है, काफी लोड है इस पे, काफी लोड है इस पे। तो ये आप देख सकते हो, इसे स्क्रू कर रखा है हीट सिंक के ऊपर। इसे पहले अनस्क्रू करके आपको पीछे से डीसोल्डर करना है, और डीसोल्डर करने के बाद जो आप नया खरीद के लाए हो मार्केट से सेम नंबर, अगर आप दूसरे नंबर लेके आते हो तो प्रॉब्लम ये है कि वो हीट होना स्टार्ट कर देगा, और हीट होने के बाद बहुत जल्दी वो खराब होने वाला है। और खराब होती है वो खराब खुद भी नहीं होगा, वो किसी और को लेके खराब होगा, मतलब कि कुछ और ही फॉल्ट, अगली बार आपके पास 2 फॉल्ट होंगे। तो उससे बेटर है कि जो नंबर आप करेक्टेड है वहां पे वही करेक्ट करो। मैंने ऐसा क्यों बोला, क्योंकि मार्केट में मैंने पता किया तो वो डिफॉल्ट लगा देते हैं, अगर उनके पास कोई नंबर नहीं है वो डिफॉल्ट में लगा दिया उन्होंने कि हाँ आपका काम हो गया, आपका टीवी चल रहा है। पर अगली बार आप 2 प्रॉब्लम लेके जाओगे उसके पास कि भाई अब ये भी खराब है, अब वो अगली बार वो बोल रहा होगा कि आपका ये खराब तो है, अगली बार ये भी खराब है। तो वो ऐसा ना हो, तो उसके लिए फिर आपको सेम नंबर लेके आना है, भले टाइम लगे पर आपको सेम नंबर लेके आना है, कनेक्ट करना है। और सिंपल आपको ये जो ट्रांसफर है ये चेंज करना है यहाँ से, और चेंज करने के बाद आपको टीवी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर बीपिंग की प्रॉब्लम है और डिस्प्ले में नहीं आ रहा तो आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि हम ये जो मेन है इसका कारण ये होता है कि सप्लाई नहीं पहुंच रही, हमारे जो पिक्चर ट्यूब है उस पर सप्लाई नहीं पहुंच रहा, और सप्लाई ना पहुंचने के कारण यही इसी एरिया में फॉल्ट हो सकता है। तो आप पहले ये कैप्चर चेक करो, बस 2 ही चीज मैं बोलूंगा, बाकी चीजें आप अलग वीडियोस में देख सकते हो, आपको अगर ज़्यादा डिटेल में जाना है तो। मैं तो ये बोलूंगा कैप्चर चेक करना है, और ये ट्रांजिस्टर चेक करना है, और अगर ट्रांजिस्टर में शॉर्टिंग है आपको मल्टीपल चेक करना है, ट्रांजिस्टर शॉर्ट है तो आपको उसको रिप्लेस कर देना है। ट्रांजिस्टर शॉर्ट कैसे करेंगे, सिंपल आपको मल्टीमीटर लेना है और पिंस में चेक करेंगे कंटिन्यूटी, और वो बिल्कुल कंटिन्यूटी शो कर रहा है हाई, मतलब शॉर्ट है ट्रांजिस्टर, और ट्रांजिस्टर शॉर्ट है उसे रिप्लेस कर देना है। और सिंपल रिप्लेस करने के बाद आपको वापस असेंबल कर देना है, टीवी को असेंबल कर देना है, बस हमें यही करना है और हमारा टीवी सही हो जाएगा बिल्कुल। मोस्टली यही फॉल्ट होता है कि ये ट्रांजिस्टर खराब होता है या ये कैपेसिटर या ट्रांजिस्टर में से कोई खराब होता है, तो ये प्रॉब्लम आती है। मोस्टली यही होता है कि जो ये ट्रांजिस्टर खराब होता है इसलिए ये प्रॉब्लम आती है। 2 बार ये प्रॉब्लम फेस किया मैंने, दोनों बार ये ट्रांजिस्टर ही खराब था। इस वजह से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि सबसे पहले आप इस ट्रांजिस्टर पे डायरेक्ट जाओ, ना कि आप दूसरों की तरह पूरा सर्किट एनालाइज करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।